हेलो दोस्तों, मैं अखिलेश जैन। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि हमारा यूट्यूब चैनल है अखिलेश जैन नाम से, और इस चैनल को आप रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कीजिए। और सब्सक्राइब करने से आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस आएंगे, जिसमें आप जो हैं हेल्थ से रिलेटेड, लाइफ से रिलेटेड और अपनी पर्सनैलिटी से रिलेटेड, एंटरटेनमेंट से रिलेटेड सभी फील्ड्स के वीडियो एक ही स्थान पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मैं आज आपको एक ऐसी टेक्निक बताने जा रहा हूँ जिस टेक्निक के अकॉर्डिंग आप अपनी सर्दी, खांसी आदि सभी चीज़ों को जल्दी से जल्दी ही दूर कर सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मैंने हाथ में एक मुद्रा बना के रखी है। इस मुद्रा को कहते हैं सूर्य मुद्रा। जैसा कि इसका नाम है सूर्य मुद्रा, सूर्य नाम से ही आप समझ सकते हैं कि ये गर्मी से रिलेटेड है। अगर आपको कभी भी सर्दी होती है, शरीर में अंदर से ठंड लगती है, सिकुड़न होती है, तो ये सभी चीज़ें सिर्फ एक मुद्रा करने से बिना किसी दवाई के, बिना किसी औषधि उपचार आदि के ठीक हो सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है। आपकी हाथ की जो अनामिका उंगली है, इसको ऐसे मोड़ना है, इसको अपने अंगूठे से आराम से ऐसे दबाना है, और बाकी की आपकी जो ये 3 उंगलियां हैं, इनको बिल्कुल स्ट्रेट सीधा रखना है। ये मुद्रा आप रोज़ 15 मिनट करें। और ये मुद्रा आप घर पर, कॉलेज में, नौकरी करते समय, ऑफिस में, कहीं पर भी बैठे हुए, खड़े हुए, कैसे भी किसी भी स्थिति में आप ये मुद्रा कर सकते हैं। और सिर्फ 15 मिनट करने से आपके शरीर में, आप जब ये रोज़ यही मुद्रा करेंगे तो आपको चमत्कारिक परिवर्तन देखेंगे, और आपके शरीर में ऐसी गर्मी आएगी कि आप समझने लगेंगे कि आपको सर्दी, ठंड, सिकुड़न आदि किसी भी प्रकार की चीज़ें आपके करीब भी नहीं आएंगी, कोसों दूर रहेंगी। इसलिए दोस्तों, इस मुद्रा को रेगुलर करें और हमेशा स्वस्थ रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।